أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون هو يحيي ويميت وإليه ترجعون يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. سورہ یونس میں سے میں نے یہ آیات پڑھی ہیں. اللہ پاک فرماتے ہیں کہ ڈرو اس وقت سے جب یہ حال ہوگا کہ لوگوں کے پاس اگر پوری زمین کی دولت اور خزانے بھی ہوں تو ہر شخص یہ چاہے گا کہ یہ مجھ سے لے لیا جائے اور میری جان چھوٹ جائے. یہاں تک بے بسی ہوگی اور پچھتاوا ہوگا کہ زمین کے سارے خزانے بھی اگر کسی آدمی کے پاس بالفرض ہوں اور اس طرح اس کو چھٹکارا مل سکے کہ میں یہ دے دوں اور میری جان چھوٹ جائے تو ایسا لوگ چاہیں گے. اگر ہو نہیں سکے گا اللہ کیوں دولت قبول کرے گا؟ وہاں تو انصاف ہوگا. وقت اثر و ندامت لما رأوا العذاب, اور جب لوگ عذاب کو سامنے دیکھیں گے تو پھر ان کے دل جو ہے نا وہ بھر جائیں گے ندامت اور شرم ساری. اپنے دلوں میں شرمندے ہوں گے کہ چند روزہ زندگی تھی, وہ بھی یقینی نہیں, کوئی نہیں جانتا. جیسے حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک وقت تو وہ ہے جو گزر گیا ماضی, وہ تو آپ کروڑوں خرچ کریں واپس نہیں آ سکتے. میں نے بولنا شروع کیا جو لمحے گزر گئے, اب کوئی طریقہ نہیں کہ یہ واپس آئیں. ایک وہ ہے وقت جو مستقبل کہلاتا آنے والا, وہ مہوم ہے, خیال ہی ہے نا کہ کون جانتا ہے. ابھی جان قبض ہو جائے سارے منصوبے رہ جائیں, سامان 100 برس کا ہے, پل کی خبر نہیں. تو ہمارے پاس لے دے کر یہی ہے لمحہ موجودہ ہے, جو گھڑی ہے نا جس میں اب ہیں ہم, اس سے ہی فائدہ اٹھا لے جو اکرم مند ہے. ورنہ مکھی ہوگا جو انتظار کرتا رہے تو دیکھی جائے گی. تو اللہ فرماتا ہے جب وقت جاتا رہے گا نا, موقع نہیں رہے گا, پھر لوگ چاہیں گے کہ ساری زمین کی دولت دے کر جان چھڑائیں. دلوں میں شرم سے شرمندہ ہوں گے, بھرے ہوئے ہوں گے ان کے دل, مگر وہاں وقوض یا بین عمبر کے کوئی خالی امیدیں نہ رکھے. کوئی سفارش مل جائے گی, کوئی پریشر ہوگا, کوئی رشتہ داری کام آ جائے گی, یہ چیزیں نہیں ہوں گی. وہاں بالکل انصاف کے ساتھ فیصلہ ہو, قانون خداوندی جو ہے اس کے مطابق ٹھیک ٹھیک جو آدمی جس لائق ہوگا, سزا کے لائق ہوگا تو کوئی چھڑا نہیں سکے گا, اور اگر وہ معافی کے لائق ہوگا. میں نے دیکھا اتنے بڑے شیخ سبکی ابن تیمیہ کے ساتھ مناظرے بھی کیے, انہوں نے ہار مانی کہ یہ جو ہے نا کہ فیصلے کے وقت ہی کچھ اڑا رہے گا, سفارش یہ نہیں ہے. کسی حدیث میں اس کا ذکر نہیں آیا. یہ تو اللہ کے انصاف کو برباد کرنے والے. شفاعت بھی اگر ہے کسی جگہ ذکر تو وہ جہنم سے نکالنے کے لیے, کہ جب جب لوگوں کا وقت ختم ہوتا جاتا ہے تین قسطوں میں. حضور نے فرمایا میں بھی اور اہل ایمان جو جو کسی کا وقت ہوگا پھر وہ یاد کریں گے, جائیں گے اللہ کے حضور, سجدہ کریں گے, اجازت مل جائے گی کہ چلو ان لوگوں کو نکال لیں. وہ روپ کار لے کر جائیں گے جیل کے خادم کو, کہیں گے کہ بس ان کا وقت ختم ہو, چھوٹ جائیں تین بار. یہ کہ فیصلہ ہی نہ ہونے دیا. وہ کہتے کہیں نہیں اڑی, میں نے کہیں کہا کہ شفاعت کی قسم مولوی لکھ دیتے ہیں, ملی نہیں تھی. اللہ انصاف کر رہا وہیں دخل دے دیا گیا. تو اللہ فرماتا کوزے یا بین عام بالقسط, لوگوں کے درمیان فیصلہ انصاف سے ہوگا, نہ کوئی دولتی ہوگی کسی کے پاس نہ لی جائے گی. وہ ہم لا ظلم, زیادتی کسی کے ساتھ نہیں ہوگی, نہ نیکوں کے ساتھ ظلم ہوگا کہ وہ نیکیاں کرتے رہے انہیں کوئی اجر ہی نہ ملے, یہ بھی حق تلفی نہیں ہوگا. رائی برابر نیکی کی ہے, اللہ کہتا اس کا بدلہ میں اتنا بھی نہیں کہ صرف جتنا بنتا دوں گا, اپنے فضل سے بے شمار دوں گا, وہ میری مہربانی
उसकी मेहनत का थोड़ा सा मंत्रा है, इसको फजल कहते हैं, ज्यादा ज्यादा दूंगा, अनगिनत दूंगा जो तुम सोच भी नहीं सकते। मुजरमों के साथ बहरहाल वही सलूक होगा जिसके बुलाए थे, उनसे नहीं ये होगा कि ज्यादा सजा दी कैद, जो कुछ उन्होंने किया वही भुगतेंगे। और जाएगी चोर करवा दो ना शिरक के, बातें हो रही थी कि मुराकबे करते सारे, ये है पखंड है क्या कि लोगों को बेवकूफ बनाया जाए कि औलिया अंबिया किस काम के अगले तुम्हें छुड़ाएंगे, इसलिए ना ये धोखा देते हैं किसी वली नबी ने नहीं ये कहा, ये चाराक दुकानदार जो बैठ कर उनके दरबारों पर, इन्होंने ये मकर अल्लाह कैसे कि दिन रात का मकर फरेब करते रहते हैं झूठी कहानियां कि लोगों को सलाह दे कि बस हमें नजराने देते रहो, खुद ही अल्लाह के नेक बंदे अल्लाह ताला को संभाल लेंगे। तो अल्लाह ताला ने इसीलिए इन आयात में ये बात कही, अला इन्ना लिल्लाहि मा फिस समावात वल अर्ज़, यानी तौहीद को समझे बगैर कि सारा इख्तियार अल्लाह के पास है, क्यामत भी नहीं समझ में आ सकती, क्यामत में अगर ये धांधली चल जाए सिफारिशें वगैरह तो इंसाफ क्या रहा फिर, जो दुनिया में हम भुगत रहे हैं यही हाल अगर वहां हो गया तो यहां तो लोग नारा के अगलिया भी गई करप्ट होगी, वहां क्या फिर बने। अल्लाह कहता है ये बातें बिल्कुल गलत है, कोई फरिश्ता कोई नबी वली अल्लाह के इंसाफ में दखल नहीं दे सके। अला खबरदार सुन लो, इन्ना लिल्लाहि मा फिस समावात वल अर्ज़, जमीन और आसमान में जो कुछ है अल्लाह का है, उसकी हुकूमत है, इनका क्या हिस्सा इसमें कि दखल दे, ये सारे मेरे बंदे हैं मखलूक है, मेरे हुक्म के फरमाबरदार है, मैं आम करता हूं पर मगर मेरे हाथ नहीं पकड़ सकते, मालिक मैं हूं जमीन और आसमान का, मेरे कब्जा कुदरत में सब कुछ। अला इन्ना वाद अल्लाह हक, दोबारा फिर कहा कि फिर सुन लो कि जो अल्लाह ताला ये वादा दे रहा है ये सचमुच होगा, इसको ख्याली धमकी ना समझना कि मैं डरावे हैं होना होना कुछ नहीं, वाद अल्लाह हक, अल्लाह ने जो ये अजाब और सवाब का ऐलान किया ना ये होकर रहेगा, ये होनी है, होकर रहेगी, कोई इसको टालना चाहे ना शुतर मुर्ग की तरह के बस रेत में सर छपा लो और बच जाएंगे शिकारी से, नहीं ये आ जाएगा पकड़ेगा। अला इन्ना वाद अल्लाह हक, सुन लो अल्लाह का वादा ये यकीनी है, होकर रहने वाला है। वला किन्ना अक्सर अमला या रमून, अल्लाह के कलाम ने शिकायत किया कि मगर ज्यादा लोग इन चीजों से बेखबर नादान नहीं, जो करते कोई जानबूझ कर इधर ध्यान नहीं करते कि मरना है और मरने के बाद हिसाब देना, कुछ मक्कारियों से इनको रद्द करना चाहते हैं, है तुरजौन, अब कोई सोचे कि किस तरह मरेंगे और दोबारा जिंदा होंगे, फरमा पहले भी वही पैदा कर रहा हुआ यूही, पहले तो तुम जिंदा हुए हो, अब जिंदा हो तुम आप हुए, मिट्टी से उसने बना दिया, पानी की बूंद से बना दिया, वही मारता इसी तरह वो दोबारा तुम्हें जिंदा करेगा, पहली बार बनाने में कोई रुकावट हुई, अल्लाह ताला नहीं बना सका तुम्हें, बनाया मा नहमनो बिमसबुकीन अन बदल अमसालकुम, हम हार जाएंगे कि दोबारा तुम जैसे ना बना सके, एक बार कोई शायद तैयार कर ले तो फिर करोड़ों बार कर सके, हालांकि अल्लाह ताला फरमाता मेरे लिए तो पहले भी कोई मुश्किल नहीं, मगर चलो अकल के अंदर अगर तुम समझते हो कि पहली बार जरा बनाना मुश्किल है तो दोबारा बनाना तो जो होता हर कोई जानता कि एक बार उसने बना लिया जितनी मर्जी कापियां करता है, वह आह्वान हो रहा है अल्लाह के लिए, ये बिल्कुल मामूली है, रोजाना तुम्हें मौत दे रोजाना जिंदगी दे, इसलिए कोई परेशान ना होना, ये वसवसा दिल में आए कि कैसे जिंदा होंगे, वही जिंदा करता वही मारता हुआ, इलाहे तुर जाओ और सिर्फ उसी के पास तुम लौटाए जाओ, इलाहे पहले लाया कि ये नहीं कि अदालत में पेशी होगी तो जूरी बैठी हुई बहुत से पीर भी साथ कुर्सियां लगाए बैठे हैं कि मिलकर फैसला करेंगे, इलाहे सिर्फ उसी के सामने पेशी होगी, अल्लाह तना फैसला करेगा, दखल नहीं को दे सकेगा। अब फिर क्या हो, किस तरह बचे, क्या नुस्खा है, इसके लिए अल्लाह पाक ने जो किताब उतारी कुरान, इसको शिफा कहता है, जगह जगह के शिफा, कानून मिन कुरान माहवा शिफा, ये सारे रोगों का इलाज है ना, जिस्मानी बीमारियों का इलाज करने वाले मेरे ये दोस्त डॉक्टर बैठे फरमाया रूहानी बीमारियां मोहलिक जिससे आदमी जहन्नम में जाएगा और हमेशा जलेगा, उनसे बचने का नुस्खा कि अगर ये सब कुछ होना तो अल्लाह ताला अपने फजल करम से ये इंतजाम ना करता कि लोगों को खबरदार करता कि ये है भाई नजात की रार, ये तो भाई अल्लाह ने यह काम किया, अंबिया आए और आखिर में अल्लाह ताला ने यह किताबें पाक उतारी जिसमें कोई कसर नहीं रही,
इसकी आयात जो है ना ये बयरात वाज़े। अब इस आयत के बारे में मैं पढ़ूंगा। इमाम राज़ी फरमाते हैं चार बातें होती हैं कि पहले जो है ना आदमी बुरे काम जो उनको छोड़े, पहले तो यह है कि बद परहेजियां जो करा पहले वो छोड़े ना। अल्लाह फरमाता या अय्युहन नास लोगो कद जाअतकुम आ चुकी है तुम्हारे पास मौइज़ा तुम रब्बकुम तुम्हारे रब की तरफ से मौइज़ा। वाज कहते हैं पूरे तरीके से डरा देना खतरे से आगाह कर देना। ये मौलवियों वाले वाज नहीं लतीफे और लोग हंसे, वाज कहते ही ऐसी नसीहत को सुनने वाले काम है ऐसी डांट डपट। फरमा पहले तो तुम्हें ये बताने के लिए कि जो खा रहे जहर खा रहे छोड़ो इनको बर्बाद हो जाओ मौइज़ा। जिन्होंने ये मौइज़ा सुना डर गए काम गया शराबें छोड़ दी जना छोड़ दिए जुए छोड़ दिए। फरमाया तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारे पास मौइज़ा आ चुका, पहले जो है ना तुम्हारे अंदर खराबियां उनको खत्म किया जाए। वह शिफा उल्लमा से सुदूर जब बुराइयों से बाग आ गए अब कोई ऐसी दवाइयां दी जाए कि जिससे शिफा हो जाए। फरमाया सीनों में जो रोग है फिर उनकी शिफा है, बिल्कुल दिल की बीमारियों का इलाज है, मुनाफकत रियाकारी धोखे फरेब सबका इलाज। कुरान मजीद जब पढ़ेगा और इस पर अमल करेगा छूट जाएंगे। बाद में फिर होता कि ऐसी डोज देते हैं डॉक्टर कि बीमारी के असरात खतवा ताकत बहाल हो जाए, इसकी जो ना कमजोरियां दूर होकर फिर ताकत। फरमाया दो चीजें तो खत्म करेंगी खामियां मौइज़ा और शिफा, और दो करेंगी फिर ताकतवर वहुदाउम व रहमा। दो काम फिर ये करेगा कि रास्ता बताता जाए हिदायत कदम कदम पर बताएगा कि ये काम तुमने करने हैं और उस पर अगर चलोगे नुस्खे को बरतोगे तो नतीजा फिर आखिर में क्या मिलेगा रहमा। दुनिया में भी आखिरत में रहमत रहम, ना कोई परेशानी ना फसाद ना खराबी, अमन की जिंदगी दुनिया में भी आखिरत में रब किया। चारों मरले के डांट कर पहले बद परहेजी से बचाया, फिर शिफा हुई और उसके बाद हिदायत मिली, फिर उसके नतीजे में रहमत दुनिया में भी आखिरत में भी लिल मोमिनीन। मगर ये सब चीजें जो है उन्हीं के लिए फायदा मंद है जब मानेंगे, जो यकीन करेंगे और मानेंगे उनको ही, जो सुनेंगे मगर मानना नहीं ये नुस्खा बरता नहीं कुछ फायदा नहीं। कुल बिफ़ज़लिल्लाह बिरहमतिही फबिज़ालिक फलयफ़रहु। अब इंसान हर वक्त खुशी के डरता है खुशी मुयसर हो मुझे गम और परेशानी से निजात, सौ इसके लिए बहाने हम करते हैं कि तफरी होनी चाहिए खुशी होनी चाहिए, मगर ये सारे हमारे हीले नाकाम है। ना दौलत लोगों को खुश कर सकी ना किदार कर सका, हम बाहर बैठे समझते हैं वो बड़े खुश हैं, उनसे पूछें जितने वो परेशान और गमगीन होते हैं, जिसके सर पर ताज उसी के सर पर खाज, कोई खुशी नहीं होने। तो अल्लाह फरमाता ये तरीके जो तुम खुशी के ढूंढते हो ना ये गलत है। खुशी अगर चाहते हो ना अल्लाह की किताब में, इसलिए जो इस पर आमिल होगा अगर वो फटे कपड़े भी पहनते थे बेचारे टूटी चटाइयों पर रहते थे खुशी हो जाए बादशाह जो थे ना, इसीलिए अल्लाह के नेक बंदों का मकूला है वो कहते हैं अगर इन बादशाहों को पता चल जाए ना कि हमारे दिल में कितनी मुसरत और खुशी है और वो ये किसी तरह लश्कर कशी करके लूट सके तो हमारे पर फौजें चढ़ा दें, मगर ये बेचारे हासिल नहीं करते, ये कुड़ते हैं रोते हैं चीखते हैं हम खुश। भाई उस आदमी ने खुश नहीं होना चाहिए, अल्लाह की किताब पढ़ता जानता कि सारी दुनिया अल्लाह की मुठ्ठी में वो चढ़ा रहा, अल्लाह से सिर्फ ज्यादा जाना है कि मशवरे जैसा इस तरह नहीं होना, परेशानी इसी से होती ना कि ये क्यों हो गया, जिसने कहा जो हो गया यही होना चाहिए। हाकिम खुद जानता है कि कैसे दुनिया को जनाना है। सरे न्याज बबाज निहाद हो गर्दने तो आदमी की गर्दन झुका देनी चाहिए और बिल्कुल सर रख देना चाहिए फरमान बरदारी का कि हर के हाथ में आदल कुनाद हम आदल से, कि जो कुछ हाथ में आदल कर रहा है मुनसिफ दाना रहीम वही इंसाफ, तू बेवकूफ कौन है दखल देने वाला। तो जब ये उनको तसल्ली हो जाती है सुकून ऐसा सुकून है कल्बी कि कोई छीन ही नहीं सकता, जख्मी होंगे भूखे होंगे कैसे हजरत साहब निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह के हालात में आता कि कई मरतबा जब घर में खाना ना होता तो अम्मा ने कह देना कि निजामुद्दीन इमरूज मेहमान है खुदा से, आज हम खुदा के मेहमान हैं, ये मुहावरा था पता चल जाता कुछ नहीं। तो जब कई दिन मिलता तो आप फिर कह देते अम्मा अल्लाह से दुआ करें कि हम अल्लाह के मेहमान बने। हम आज कहते हैं ना मिठाइयां मिलती रहे फ्रूट मिलते, वो कहते नहीं मेहमान है खुदा, और हदीस पाक नहीं आता अल्लाह के फरिश्ते ने आकर कहा कि अगर आप कहते हैं अल्लाह कहता है कि अगर आपकी पसंद है तो पहाड़ सोने के आपके साथ चले जितना जी चाहे खर्च करें। फिर मैं नहीं, मैं ये चाहता हूं कि एक दिन अल्लाह मुझे दे मैं शुक्र करूं, एक दिन ना दे मैं सब्र करूं।
मैं उसकी किताब पर राजी हूं। अब अल्लाह पाक फरमाता है कुल बिफज़लिल्लाह व बिरहमती, ये कुरान जो रब ने उतार दिया जिसकी ये चार सिफतें बयान हुई, ये थोड़ा छोटा इनाम है, ये अल्लाह का वो फजल है रहमत है, फल यफरह इस पर खुशियां मनाओ। ये ईद है जैसे हमारे दोस्त निकालते हैं ईद मिलाद नबी, बात तो कुरान की हो रही है कि कुरान जो अल्लाह ने उतारा है इस पर खुशियां मनाओ। खुशियां ये नहीं कि हम जुलूस निकालें झंडियां, यही कि सबसे ज्यादा इस पर अल्लाह के शुक्रगुजार हो कि कुरान जैसी दौड़ समझ ली, इतनी आला किताब कामिल और मुकम्मल होगा। खैर यजमाउन, जो लोग दौलत इकट्ठी करते हैं बैंक बैलेंस बनाते हैं वो कोई चीजें नहीं खुश होने की, ये उन सब से आला और बेहतर है। इसका इल्म हासिल करो, इस पर अमल करो, कुरान के दर पर हो जाओ और देखें इसकी अजमत और जलाल। के मौलाना फकीरुल्लाह साहब ने तिलावत की सूरह कदर की तो आपने देखा कि अल्लाह ने एक सूरत उतारी इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, तो मा क़दरुल्लाह हक़्क़ क़द्रिही, कदर पढ़ते हैं दाल पर जबर तो उसके माना कुरान मजीद में तकदीर आता, वकुल्ला शान खलकना बे कदर, हर चीज हमने अंदाजे के साथ तकदीर, कदर अजमत वमा कदर अल्लाह का कदर है। लोगों ने अल्लाह की वो शान नहीं पहचानी जो सर ये समझते को होगा मामूली चौधरी, ये इनको अंदाजा होता कि अल्लाह क्या आगा उसके नाम पर काफना गया कर भाईजा जोकर अल्लाह वजरत फुरूबम, किसी मामले में कोई आलम कह दे ये बांधा दूसरे के अल्लाह तो डर जाते जमीनों आसमानों के मालिक में, मगर हम तौहीन से जिक्र करते रहते हैं कुछ भी करने नहीं, बस अल्लाह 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 से बढ़कर रहीम का। और ये नाम इतना है कि मौलाना शिबली नुमानी अला के वो अक्लियत पसंद ही थे मगर खास दीन से मना रख नहीं थे, तो खुद लिखते हैं कि एक मजलिस थी खाना खा रहे थे सारे लोग, हबीब रहमान शेरवानी साहब भी उसमें थे, तो एक तरफ से अल्लाह की आवाज आती खाना खाते का तेरा कोई शस्त्या देता दर में अल्लाह, तो बाद में हबीब रहमान साहब ने पूछा अभी पढ़े लिखे हुए आदमी से किताब में उनकी कि शिबली साहब ये कौन आदमी था जो अल्लाह कहता, उन्होंने कहा ये अब्दुल जब्बार गजनी साहब थे, कहते हैं जब वो अल्लाह कहता था ना जैसे निकला तीस दिन को खींचता ना बेख्तियार मैं चाहता था कि जात कर उससे लिपट, ऐसी उसमें लज्जत थी अल्लाह कहता था। तो अल्लाह है ही, जिन लोगों ने इसकी शराह में लिखा कि अल्लाह है क्या, कई माने लिखे जिसमें ये है कि अल्लाह का एक माना है जिसकी तरफ शौक जो है ना इंतहा दर्द का मनमोहन जिसको कहते हैं ना कि लोग कहते हैं वो मनमोहन है दिल को मोह लेता, अल्लाह का तो नाम ही ऐसा कि फरमाया जो उसकी शानों को पहचानता उससे फिर बढ़कर अल्लाह से मोहब्बत कौन करेगा। वल्ला दीन आमन शब्द हब्बल्ला, जिन्हें अल्लाह का पता चल जाए सबसे ज्यादा प्यार तो उससे कर, कई लोग कहते हैं अल्लाह की मोहब्बत माँ की मोहब्बत 70 गुना ज्यादा, बेवकूफ है 70 गुना माँ क्या, जमीन और आसमान सारे जानों की मोहब्बतें भी अल्लाह ताला की रहमत का हजूर ने समझाने के 100 हिस्से हैं उसमें से एक हिस्सा बांध दिया, जिससे यह है कि जानवर भी अब उसका पांव अगर बच्चे अपने पर आ जाता वो नरम कर देता माएं उठाती, ये उसे एक 100वें हिस्से का है जो बांटा हुआ तो निर्णय तो उसके बाद बकाया उसकी राय भी समझाने के लिए वरना गैर मालूम अनलिमिटेड है हड्डी कोई। तो अल्लाह कहता कि भाई ये जो कुछ तुम ढूंढते फिरते हो देर रात इसके पीछे हलकान हो हासिल भी नहीं होता, ना कोई खुशी मिलती है ना गम तुम्हारे जाते हैं, मेरे साथ चिमट जाओ। बात तो खैर वैसे ही है क्योंकि अफलातून और मूसा अलैहिस्सलाम की क्या मुलाकात होनी थी, चलो कोई भी था समझाने के लिए कोई भी हर्ज नहीं होता क्या। तो लिखते हैं कि किसी फलसी ने किसी क्या ने चलो अफलातून को चलो कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि जब अल्लाह ताला खुद तीर अंदाज हो जमीन और आसमान हो उसके हाथ में कमान हो मुसीबतों और मुश्किलों के ढेर हो वो तीर बरसा रहा किसी पर यह है फाके का किसी पर बीमारी का किसी को परेशानियां दुखों के तीर चलाने वाला अल्लाह हो इतना बड़ा जिसको कोई रोक भी नहीं सकता तो बचा कैसे कहां जाया, उन्होंने कहा तीर अंदाज के साथ उसके साथ ही चिमट जाए फिर नहीं तीर लगेगा जाकर उसी को ना पकड़े साथ मिल जाए उसके, यही तरीका वरना चाहे ना अपनी कोशिशों से बच सकता कैसे चलेगा उसके साथ ही लग जाए कि बस जो तू करता ठीक है मेहरबानी फरमा कमजोर हूं। थानी साहब फरमाते मैं मक्का मौजमा में था इनके मुर्शद से मसनवी की भी शराह की हाजी इमदादुल्लाह रहमत पर वो बयान फरमा रहे थे यही बात कि अल्लाह ताला रहीम है वो कोई गलत काम नहीं करता रहमती है रहमती है। उस वक्त उन पर इसी सिफत का गलबा था अल्लाह की रहमत का ही बयान कर रहे थे कि दुखों में भी रहमत है
अब किसी ने कह दिया अगर दुआ फरमाए कि बीमारी फरमाओ की हट जाए, मैंने कहा भाजी साहब हमसे अगर इन्होंने दुआ की मैंने पूछ लेना कि रहमत थी, अब आप रहमत को टालना चाहते हैं, बीमारी रहमत थी, अब क्यों कहते हैं कि ले जा फिर दुआ क्यों कर। मगर हाजी साहब ने फरमाया अल्लाह तेरी तरफ से जो कुछ बंदे पर उतरता है वो रहमत है, मगर बाद बंदे जाना वो रहमत होती है बड़ी, वो बेचारे उसको सहारने के काबिल नहीं होते, तुम हर शख्स को उसकी हिम्मत क्यों चाल के रहम दे रहमत कर जितना को बेचारा ना उठा सके, रहमत भारी है। मैंने कहा हाजी साहब ने कमाल कर दी कि है रहमत है, मगर आमी आदमी इस रहमत को नहीं उठा सके, वो इसको ही चाहता तंदुरुस्ती, वरना खुदा के नेक बंदे जो है वो तो उसमें भी खुश रहते हैं कि बीमारी में अगर अल्लाह की मशीयत है दुआएं करेंगे मांगेंगे, आज ना हम ये नहीं बढ़ के मारेंगे कि हम ये हैं ये हमारा काम में ना समाज, मगर अगर फिर भी वो रहे तो नाराज नहीं। अर्रजा बिलकदा हजूर ने दुआएं जो मांगी, हदीस पाक में आता हमारी नमाज के अंदर ऐसी भी बेजान हो गई ना कि हम अपनी नमाजों में रूह नहीं पैदा करें, दुआएं रखी हुई हैं उनके अलावा कोई और मांगते नहीं, अब वो एक खाम खा की मशीनियत पैदा हो गई, बटन दबाया निकल रहा है लफ्ज़ कोई पता नहीं, अस्सलाम वालेकुम कहते हैं पता चला नमाज खत्म। अगर हजूर की तरह तनवो हो वैरायटी हो बदल बदल सिवाय सूरह फातिहा के और असाद सूरत के, बाकी आप देखते हैं शुरू में दुआ इस्तिफ्ताह तरह तरह की दुआएं रुकू में सजदों में भाई दिल किससे बात करते, तो नमाज पढ़ाई हजरत अम्मार इब्ने यासिर रज़ी अल्लाह अन्हु ने, मगर नमाज को इतनी लंबी ना पढ़ाई, खत्म कर दी गई। अब उस जमाने में लोगों का जौक यह था कि जब नमाज में खड़े हैं अल्लाह से बातें करते हैं लंबी होने की शिकायत की लोगों ने क्या आपने हजरत जल्दी नमाज खत्म कर दी, हाँ बिल्कुल ठीक है मैंने नमाज को लंबा नहीं किया, मगर मैंने तशहुद में एक दुआ पढ़ी है जब मैंने हजूर से सुनी है। अब जब उन्होंने कहा कि आप वो दुआ सुनाएं तो हजरत अम्मार रज़ी ने वो बयान की हदीस में जिसमें यह भी अगर रजा बाद अल-क़ज़ा जब फैसला हो ही जाए तेरी तरफ से तो फिर मुझे तौफीक दे कि मैं फिर ना गिला करूं राजी, ये भी है जब दुआ सुनी लोगों ने तो बाद में उन्होंने कहा कि बस अम्मार आपने कसर पूरी कर दी कोई बात नहीं, अगर रुकू सजदे लंबे नहीं किए इस दुआ ने हमारा मसला हल कर दिया। तो अल्लाह पाक से जो मांगा जाता था अल्लाह के रसूल खुद मांगते थे, पहले हमारा ये कहना है क्या अल्लाह हमारी ये सुन भजन फरमा तू ही सुनने वाला, मगर जब फैसला सुना दिया जाए बस ये होना था हो गया फिर खुश हो जाए। इमाम मोहम्मद बाकर के बारे में मैंने पढ़ा हजरत हुसैन रजी के पोते कि कोई बच्चा खानदान में बीमार था बहुत परेशान, कभी अंदर जाते कभी बाहर दुआएं चीखते चलाते फौत हो गए, जब वो फौत हो गया तो आराम से बैठ गए सुकून आ गया राजी हो गए। किसी ने पूछा हजरत पहले ये हाल था बाप खुश हो गए उल्ट हो गया, मामले फरमाया यार उस वक्त फैसला हो रहा था बंदा था मेहनत समाज करता था, जब मालिक ने फरमान जारी कर दिया कि तुम्हारी सांस दुरुस्त नहीं है ये होना चाहिए अब यही ठीक है कि हो गया तो बिल्कुल राजी। तो ये अल्लाह कुरान में कहता है कि तुम जो है झगड़ों में पड़े हुए ये मालो दौल फानी है काम नहीं आएंगे, ये इकट्ठे कर रहो क्या मतलब तुम रोगे कि ये देकर भी जान फिर नहीं छूटेगी, कुरान है दौलत जो मैंने दी फजल और रहमत है ये अल्लाह का, इस पर खुशियां मनाओ इसकी तिलावत करो तो फिर जैसे कोई अजीम वाक्या जिस दिन पेश आता वो दिन यादगार हो जाता है। 14 सितंबर को ऐलान हुआ था ना, अब सारी कौम कहती कि यार बड़ा इनाम हुआ था उसने अल्लाह ताला ने गुलामी से नजात दी, तो अल्लाह ने ऐलान फरमाया कि उस दिन से अजीम दिन भी को हो सकता है जब अल्लाह को मखलूक की हालत पर तरस आया और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम गार में बैठे हुए थे तो अल्लाह ने फरिश्ता उतार कि लो फिर क़यामत तक के लिए तुम्हें मैं कामिल किताब दे देता हूँ जिसके बाद नए इनाम की जरूरत नहीं, फिर किसी को नहीं जरूरत पूछने की जो है इसमें, तो उसको कहा फिर इन्ना अनज़लना फी लैलत, अब देख ले पहले इन्ना ताकीद के लिए कि बेशक बिल्कुल यकीनी और पुख्ता बात है, एक ना इसमें इन्ना के बाद अलफ है ना ये भी हम है, फिर अनज़लना में भी हम है यानी जोर देकर क्या है हम ही हैं, हम ही हैं जिन्होंने इसको उतारा, कोई ना समझे ये जल यार ये मामूली किताब है, होश करो इससे बड़ा इनाम मैंने मखलूक पर कोई नहीं किया, इन्ना अनज़लनाहू हम हैं हम ही ने इस कुरान को उतारा और उस रात में उतारा जिसके उतरने की वजह से इतनी शान हासिल कर गई है कि वो यादगार रात अब लैलतुल कद्र है अजमत वाली रात, हमारा कदर अल्लाह का कदर अल्लाह फरमाता लोगों ने अल्लाह की अजमत को पहचान अजमत अजीम रात, और फिर अल्लाह ने इसीलिए कि लोग तवज्जो करें सवालिया पूछा वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र
कुछ खबर भी है तुम्हें कि वो लैलतुल कब्र क्या है, जानते हो? यानी दुआ अल्लाह शायद होती है उस पर आलम दौर रुका कि पता भी है इसका। तो अल्लाह ने कहा जानते हो कि लैलतुल कब्र क्या, वो रात कितनी अजीम थी और मेरा फजल कितना तुम्हारे सामने हाल हुआ। लैलतुल कब्र खैर मिन अल्फ शहर, हजारों महीने इबादत करते रहो तो उसकी बजाय वो एक रात ही जो अल्लाह के यहां बेहतर, बराबर भी नहीं बेहतर, कौन जानता कितनी बेहतर, हजारों गुना बेहतर है कितनी, हजार महीने की बात से अफजल है। और इसीलिए अल्लाह के रसूल अल्लाह सलाम ने हमें हिदायत फरमाई कि रमजान शरीफ में तीन काम जो करे करे ईमानम व इखलासम, दो शर्तें कि किसी और मतलब के लिए नहीं, ईमान यकीन करके, ईमान करके कि अल्लाह है, उसकी किताब सच्ची है, रसूल सच्चा है, ये ईमान है उसके सीने में। ये नहीं कि परहेज करना है, डॉक्टरों ने तजवीज किया फाका करो तो बीमारी ठीक हो जाएगी, ऐसे रोजे का कोई फायदा नहीं। ईमान इसलिए है कि अल्लाह है मेरा मालिक, उसको मैं मानता हूं। और एहतसाबन, जब इसके लिए उठो सारी खाओ तो नीयत क्या उनकी, गर्ज अल्लाह से सवाब हासिल करना कि अल्लाह खुश हो जाए वहां मुझे इनाम। तीनों के साथ ये काम कि मन साम रमजान ईमान व एहतसाबन, जो रमजान के रोजे रखेगा ईमान के साथ और सवाब हासिल करने के लिए से गफर लहू मा तक़द्दम मिन ज़न्ब। कितना अजमत वाला, एक रात थी इसकी रमजान की, उसकी वजह से पूरा महीना ये शान हासिल कर गया कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया इसके रोजे रखोगे ईमान यकीन के साथ सारे पिछले गुनाह बख्श दिए जाएंगे। मन काम रमजान ईमान वहतसाबन गफर लहू मा तक़द्दम मिन ज़न्ब, नफल तहज्जुद के और रात के हर वक्त ही अच्छे हैं, मगर रमजान में करोगे ये चीजें तो बिल्कुल अल्लाह ताला गुनाह माफ कर दे। मन काम लैलतुल कद्र ईमान वहतसाबन, और लैलतुल कद्र का क्याम भी अगर नसीब हो गया, तीन सौम क्याम और लैलतुल कद्र के इस महीने की अजमत को पहचानो। ये सारी शान इसलिए है कि इसमें वो रात है जिसमें अल्लाह पाक का फजल मखलूक को हासिल हुआ। जिब्रील अमीन उतरे कुरान लेकर आए, कुरान और सूरह करीम। अभी एक बच्चा पूछ रहा बड़ा सवाल है कि हजूर गार में क्या करना चाहते, उसको भी किसी बच्चे ने जो गुमराह हो चुका पूछा कि हजूर को पहले क्या था वहां जाते थे, इससे तो पता चलता तैयारी कर रहे थे, पहले से मशकें करते थे तो साजिश कर रहे थे आप, अचानक आकर जी जाओगे चाची है। तो लोगों ने चूंकि ये बातें लिखी ना हर साल हजूर का तरीका जब ने साग वगैरह में एहतियात नहीं की, अब जमाना ऐसा कि बेदीन एक एक बात पर नजर रखी हुई कि हजूर को यार ये क्या था कि बहुत ढूंढते करते। तो ये बात सही बुखारी की हदीस से होती है, आदमी समझे हजूर गारे हरा में पहले कोई नहीं गया और ना नबूवत से पहले गया, नबूवत मिल गई वही आनी शुरू हो गई, अम्मा फरमाती हैं। और वही उस वक्त फरिश्ते की शक्ल में नहीं ख्वाब की शक्ल में रोया जो अंबिया का, ये भी वही कि दो देखते थे बिल्कुल सुबह की जैसे होती ना रोशनी, सुबह उसी तरह सच हो जाता था। पहले ये मश्क शुरू हुई फिर आपके हुबा आपके दिल में फिर मोहब्बत पैदा हुई, मखलूक से नफरत हुई, सुम्मा फिर उस कहते हैं बदल वही जो हुआ वो से काम शुरू हो गया, ट्रेनिंग शुरू हो गई, फिर आप जाना शुरू, फिर फरिश्ता ही सामने आ गया। हजूर अलैहिस्सलाम जो उस पर घबराए परेशान हुए, अब पहले तो ये मामला आ गया कि तर्जमा गलत हो गया जिससे मौलाना सिर्फ उस्मानी साहब ने हमें बताया, वरना ये बात हल नहीं होती थी कि जब फरिश्ते ने कहा पढ़ो आपने फरमाया माना बेकार, तो माना कर दी मैं पढ़ा हुआ नहीं, पढ़ा हुआ का माना लिखा पढ़ा नहीं। अब हर शख्स ये कहता था कि यार पढ़ा लिखे होने की इसमें क्या जरूरत, बच्चा उस्ताद के पास पढ़ने जाता है वो कहता बेटा पढ़, उस्ताद ने कहना अरब पीछे अरब ही कहना, इसमें क्या मैं पढ़ा हुआ नहीं, ये क्या जवाब। फिर मौजूद साहब एक रद्दी रिवायत ढूंढ ली कि वो लिखा हुआ लाया था रेशम के कपड़े पर ना लिखा हुआ था, उसने कहा ये पढ़ो, ये भी पहले रिवायत कोई नहीं, दूसरा ये भी बात गलत है कि लिखी हुई होती है किताब या सिपारा उस्ताद कहता जाता बच्चा पढ़ता जाए, इसने ये कहने क्या बात मैं पढ़ा हुआ पढ़ा रहा और पढ़ पीछे। तो उस्मानी साहब रहमतुल्लाह ने कहा ये बात नहीं, इसने पढ़े ना पढ़े की बात नहीं, ये है कि जैसे किसी नए शख्स को खड़ा किया जाए तकरीर के लिए तो उस पर घबराहट होता है, मैसेज मुझसे तकरीर होती है, तर्जमा यह माँ ना बेकार है मुझसे पढ़ा नहीं जाता। काम तो रहे थे जब हजरत खदीजा के पास भी लौटे हैं, पहलू आपके काम थे फरिश्ता से मुलाकात है जो कभी तजर्बा ही नहीं हुआ नई मखलूक, तो माना में कारण मुझसे नहीं पढ़ा, उसने आहिस्ता आहिस्ता कर साथ लगाया मानूस किया फिर पढ़ाया याद किया और जाकर हजरत खदीजा से कहा कि मुझे अपने बारे में डर है। अब उस पर भी हमारे शराब करने वालों ने लिख दिया
कि आपने कही है जहां तक के अल्फाज कि मुझे ये खतरा कि मुझे कोई शैतान चिमट गया या मेरे जुनून हो गया, कैसी बेहुदा बातें हैं। काफिर कहते हैं मालूम हो गया कि दौरा पड़ गया, पागल हो गए। हालांकि जो कहना था ना मुझे अपने बारे में खतरा, वो कहां गया फिर पाक, ये काम मेरे दिन में लग गया। सारी मखलूक बीड़ी हुई है, काफिर हैं, बेदीन है, इस जहान के साथ मैं टक्कर हूं, मेरे साथ दुश्मनी हो गई। यही बाद में बरका ने कहा कि जो भी ये दीन लेकर आया मेरे भाई अल्लाह की मखलूक ने, उसके बाद यही शुरू किया, तुझको ये लोग वतन से निकाल देंगे। पहले दिन ही उसने कहा, हुजूर ने कहा मुझे निकालने, उसने कहा निकालें, काश मैं उस वक्त जवान होता और आपकी मदद करता। तो खतरात सामने आ गए, जैसे हुजूर ने फरमाया मत करो, ये तो लोग दुश्मन हो जाएंगे जान। तो हजरत खदीजा ने तसल्ली दी कि आप बेफिक्र रहे, आपका ये किरदार है, कौन आपका कुछ बिगाड़ेगा, अल्लाह मदद करे। और बरका के पास ले गया, अब ईसाई कहते हैं कि तुम्हारे नबी को तो यकीन नहीं था, मैं नबी वो तो ईसाई हमारे ने बता दिया, जैसे नबी नहीं मान लिया, सारा वाकया गड़बड़ हो गया। तो मौलाना उस्मानी रहमतुल्लाह फरमाते हैं नहीं, बरका के पास इसलिए नहीं ले गई थी कि हजूर की सभी करानी है कि वही है जी। उन्होंने कहा मेरे चचा का बेटा हर वक्त हमें इंजील तौरात सुनाता रहता, वो नबी का जिक्र करता रहता, इसलिए ये खुशखबरी उसको मैं पहले जाकर दूंता कि उसे भी मान सी, इसलिए ले गई। हजूर ने सुनाया, उसने सुनते ही कहा कि वाह ये तो वही पैगम्बर है जिसकी खबरें, ये बरका का नफा करना था, हजूर का कोई नहीं करना था। और उसने कहा भी मैं अगर जिंदा रहा तो आपकी मदद करूंगा। तो अल्लाह पाक ने गार में जो आप पर ये वही की नाजर की, उसके बारे में कहा कि जानते हो रात कितनी अजमत वाली, हजार महीने से बेहतर, तनजर और मराय का तुम्हार रूहा फीहा बेजने रब्बे, और ये फैज क्याम तक जारी। उस रात में जिब्रील अमीन उतरते हैं, फरिश्ते उतरते हैं, अल्लाह के हुक्म से जो काम उनके जिम्मे लगाया जाता, बड़े बड़े इनकलाब इनका कह दिया जाता कि सारे ये तख्त उठ जाएंगे, ये काम तबाह हो जाएगी, इस पर इनाम हो जाएगा, सलाम हत्ता मतलब फल, ये रात पूरी। ये भी वार्ता हो गया ना कि कोई एक लम्हा है, लोग कहते एक बार सांस होता है, इसलिए परेशान कि किसी मुल्क में किसी वक्त में होता है, किसी वहां अमेरिका में उस वक्त दिन होता है, कहां लैलतुल कदर आई, नहीं घबराहट हो गई, ऐसी कोई बात नहीं, सारी रात लैलतुल कदर। और वो सारी रात ऐसे जैसे जुमा हमारा जिस वक्त आता हम पढ़ते हैं, सऊदीया में जिस वक्त आता वो पटने, जहां जहां ये रात चलती जाएगी उस इलाके के लिए वो रात बरकतों वाली, कोई परेशानी होने की बात की, या जोग्राफिया बताता है भाई रात हम कहते हैं 27 रात को होगी, उनकी 27 अपनी हमारी, मगर वो रात है। इसी तरह लैलतुल कदर जब फैसला अल्लाह का होगा, क्या यहाँ 26 को है, अमरीका की भी जब 26 रमजान आएगी वहां भी होगी, सुबह से शाम तक पूरी रात। ये नहीं कि वो लेकर खड़ा रहा एक लकड़ी का स्वागा, हम कहते हैं उसको जमीन को साफ करने के लिए, लेकर खड़ा रहा, लोगों ने बताया था सोना हो जाता, जब वक्त आया तो उसने कहा अगर सोना नहीं होता यार लोहा ही हो जा, घबरा गया तो लोहा हो गया, परेशान अफसाने गड़े, ऐसी कोई बात नहीं होती, ना दूध पड़ता है पानी, ना कोई दरख्त तजे में पड़ते बहाने। हाँ रहम तैनात रहो उन लोगों के लिए जो इसको हासिल करने के लिए अपनी तरफ से कोशिश करते, अगर हम कोशिश करते ना भी हमें पता चले, अल्लाह फजलो करम कर देगा कि ये बेचारे घूमते तो सारी रात खड़े रहे, इनको इनाम देना चाहिए, तो तलाश करनी चाहिए। बाकी जैसे हजरत इब्ने मसूद रहे वो तो बहुत बुलंद हिम्मत थे, उन्होंने कहा यार तुम सिर्फ रमजान पर ही टिक गए कि वहां एक रात है, मैं यकुमिल हौल ये सब लैला तुल कदर, जो सारी उम्र और हर रात तहज्जुद पढ़ता है लैला तुल कदर मिल जाती है, जागा करो अल्लाह ताला से दुआएं मांगो, सारी रात जागने की भी जरूरत है, बस रात के किसी हिस्से में पिछले में उठो अल्लाह से मांगो, वो खुद अपना तख्त छोड़कर नीचे के आसमान पर आता है, कोई मांगने वाला मैं उसको, ये समझाने के लिए हमें कह दिया ना कि इससे ज्यादा अल्लाह की रहमत क्या होगी, आप चल कर आता कि सुनाओ जो दरख्वास्त सुनानी। इसलिए नेक लोग कहते हैं खादा के नी पुरसी शब कदर निशानी, जनाब आप शब कदर की निशानियां क्या पूछते हैं, हर शब शब कदरस्त अगर कदर बदानी, अगर तू कदर जाने तो हर रात जो गुजर रही है शब कदर, ये कोई काम कीमती है, फिर अपनी झाड़ से तुम जाय करते रहते हो, वरना अल्लाह के पास क्या पता कोई रात नहीं हो भूलो अल्लाह का इनाम हो जाए। तो लैलतुल कदर अल्लाह ने कहा कि अजमत वाली कहा हजार महीनों से अफसर सलाम फजर फजर तुल होने तक बस सलामती सलामती, हर मुसीबत से नजात है, हर फितने से छुटकारा है। तो अल्लाह तौफीक दे, ये माए मुबारक अब हमारे सर पर है, दरवाजा खोलने वाला,
अल्लाह के रसूल अल्लाह सलाम तो पहले से बेचैन हो जाते थे, आपका तो ये शाबान भी रोजों में गुजरता था, आप पर तो जज्बो कैफ की हालत होती थी, जैसे आने वाले मेहमान का इस्तकबाल करना होता हजूर तड़पते थे आए है? और जैसे हजरत जाबिर को आपने एक मौका पर कहा, जाबिर ये दुआ किया कर अल्लाह दोनों में से एक काम करेगा, या रमजान नसीब हो जाएगा अगला, या मौत आ गई तो बख्शा जाएगा। दुआ सिखा दी कि अल्लाह मदा तजर आखिर लहद मैंने स्याह में आईया, ऐ अल्लाह इस महीने के जो हम रोजे रख रहे हैं ये हमारे आखिरी रोजे ना हो, हमें फिर मौका देना। वैन जलता हूं, और अगर तूने ये फैसला कर दिया कि आखिरी है, फजलनी मरहुमन, तो फिर मुझे उन लोगों में दाखिल कर दे जिन पर तेरा रहम हो गया, वला तजलनी महरूमा, उनमें ना रखना तो फिर महरूम रह गया। अगर यही फैसला तो फिर मरहूम कर दी, महरूम ना रहने दे। फरमाए जाबर ये किया कर, या तो अगला रमजान अल्लाह दिखा देगा, नहीं तो मरहूम तो हो जाएगा, रहमत तो अल्लाह की तरफ से हो जाएगी। यानी कितने फजल और इनाम है जो अल्लाह ने अपने रसूल की इफ़साद से हमें अता फरमाया, जिसके बारे में अल्लाह कहता है खुश होना है, जिन चीजों पर खुश हो, ये क्या बेटा पास हो गया, वो डीसी लग गया, इसको ये बंगला मिल गया, ये कुछ नहीं हुआ, खैर मिम्मा यजमा, जो तुम इकट्ठा करते रहते हो इससे भाई ये बहुत आला चीज है, बशर्ते कि तुम्हें ऐसी कदर मालूम। हजरत उमर रजी ने जैसे तब, हालांकि हुकूमत का काम है बहुत सरगर्मी, इतनी बड़ी सल्तनत थी सारे मामले, मगर फिर भी वक्त निकालते और लोगों को बुला देते, हजरत मुसाफरी रजी जैसे को, इबन अब्बास रजी को, और कई मरतबा हजरत अबू मुसाफरी, आवाज उनकी बहुत अच्छी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रात आप जा रहे थे घर से बाहर, तो अशरी लोग मदीने शरीफ के पास ही आकर ना काफिला इनका ठहरा था, हजरत अबू मुसाफरी पढ़ रहे थे, आवाज इतनी सुरीली कि हजूर के कदम रोक गए, जब तक ये पढ़ने से नहीं हटे, ऊंची आवाज से पढ़ रहे थे, आप चले नहीं, और सुबह फरमाया लकादूती अबू मूसा को तो अल्लाह ने दाऊद अलैहिस्सलाम की सुरों में से आप सुर दी, जिस पर परिंदे मंडलाने लगते थे, पहाड़ उनकी आवाज के साथ आवाज मिला, इसको वो मिला। तो हजरत अबू मूसा अशरी रज़ी के लोगों ने जब यह बसाया तो उन्होंने कहा, यार अगर मुझे पता होता कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन रहे हैं, लहब्बर तो ताबी, तो मैं अपनी आवाज और संवार दू, मजा आ जाता फिर मेरे पढ़ने में। तो हजरत उमर रजी ने कहना कुरान सुनने के लिए, अबू मूसा जिक्र ना रब्बा, या जरा कुरान सुना हमें अपना रब याद आ जाए, अल्लाह की याद पैदा हो जाए। तो अल्लाह फरमाता ये है वो फजल और रहमत जो मैंने किया, इस पर खुशियां मनाओ, इसकी कदर करो, ये तुम्हारे सारे खजानों और दौलतों से बढ़कर है। तो हकीम साहब ने भी दुआ की, मैं भी करता हूँ कि अल्लाह ताला जो थोड़ी बहुत जिंदगी हमें उन लोगों के रास्ते पर चला है जिन पर अल्लाह खुश हुआ। ये नामुराद जो दीन का नाम लेकर हमें फरेब दे रहे हैं ना कि बेपर्दगी ठीक है, मौसीकियां ठीक है, भाई कुरान को छोड़ना है तो मौसीकी में तजर्बा कर ले, कोई आदमी चार दिन गाने सुने कुरान का शौक ही नहीं, वो है ही शैतानी आवाज। हजरत अबू बकर ने इसीलिए मजबूर शैतान का के रसूल के घर में शैतानी बाजा, ये शैतानी धंधा है जिसने पढ़कर कहते मौसीकी रूह की गजा, शैतानी रूह की गजा, मोमिन की रूह की गजा तो कुरान। तो तैयारी करें, कोई कुरान मजीद की तफसीर तर्जमा खरीद लें, अगर नहीं यह है तो उसको संभाल कर रखें, दुआएं की किताबें उठाएं, इस महीने में बिल्कुल फैसला कर लें कि कोई दिलचस्पी नहीं, अपना कारोबार करना और फारग वक्त सिर्फ कुरान पढ़ना, जो ना समझ आए किसी से पूछना, और दुआओं में लगना है, अल्लाह ताला से हर वक्त मांगते रहना। ये महीना इस तरह गुजर जाएगी, जब ये खत्म हो तो सही मानों में ईद, जैसे हजरत अली रज़ी ने फरमाया ना कि ईद उन लोगों की नहीं जिन्होंने अच्छे लिबास पहने और खाने खाए, इन्नमल ईद लिमन क़बिल अल्लाह सियामहू व शकर अत्याम, ईद तो उसकी असल मानों में जिसका अल्लाह ने रोजा कबूल कर लिया, रात के नफल कबूल कर लिया। मौलाना मोहम्मद अली जाहर रहमतुल्लाह की बात पर खत्म करना, जो बात लजीज होती जरा लंबी हो जाती ना, है वही हमारी ईद का दिन, है वही हमारी ईद का दिन जो तेरी याद में गुजरता है। जो दिन इस तरह गुजर गया ईद तो वो साल में किसी दिन, और अगर ईद के दिन भी बदमाशियां करते रहे अल्लाह का गज़ब समेट लिया, क्या फायदा। है वही हमारी ईद का दिन जो तेरी याद में गुजरता है। وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين। आपका सवाल था, आपने कहा था ईमान और इस्तेहाद, ये इस्तेहाद उर्दू वाला इस्तेहाद है या उसके, वही है हमारे यहाँ ये पकड़ जकड़ को कहते हैं ना, जो मुहासबा हो रहा है ये भी ठीक है, मगर दीन में इस्तेहाद जो ना हदीसों में वो है कि किसी काम की गरज और जो है ना उसका मकसूद असली, बाद में दूसरे नतीजे भी हो जाए, सेहत वगैरह कोई बात नहीं,
وہ جب آپ اس کام کے لیے اٹھے ہیں اس وقت دل کو دیکھیں کس نیت سے اٹھے، اللہ کو خوش کرنا، ثواب حاصل کرنا، ہاں اس مطلب اللہ. وہ بھی پورے کرے، ان کو بھی حضور نے کر من حافظہ حضور، جس نے حدیں جو ہے نا رمضان میں ان کا خیال رکھا وہ بھی اپنی جگہ بالکل ٹھیک ہے، مگر اس کا یہی معنی حسبت اللہ جو کام کیا جائے نا یہی خیال ہو کہ اللہ خوش. یہ بھی میرے بھائی نے لیا تھا، اس وقت میں نے جواب نہیں لیا تاکہ نا سارے سن لیں. ان کا سوال ہے کہ ہم نے اکثر مسئلہ سنا ہے کہ نیک لوگ روزے قیامت عرش کے سایہ تلے ہوں گے، جبکہ اس دن اور کوئی سایہ نہ ہوگا، جبکہ ہمارے بریلوی حضرات کا عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نور ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی نور ہیں، ان کا سایہ نہ تھا تو پھر اللہ کے عرش کا سایہ کیسے ہو گیا؟ کہ اللہ تعالیٰ تو ہے ہی نور علی نور، وضاحت فرمائیں، مہربانی ہوگی. یہ سوال دیکھیں کیسی اس میں بہت سی باتیں اکٹھی ہو گئیں. اللہ کے رسول کا سایہ نہ ہوتا تو ہمیں کیا اعتراض تھا؟ اللہ دو چاہے انعام فرمائے اور دو موضع چاہے عطا کرے، مگر اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے. یہ ساری روایتیں جو ہے نا بے بنیاد ہیں، کوئی نہیں کہ آپ کا سایہ نہیں تھا. یہ اگر بات ہوتی تو جو موضے کفار مانگتے تھے نا وہاں لیٹ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ کہا جاتا یار کون سا موضہ مانگتے، دیکھو نا میرے جسم کا سایہ ہی نہیں، تمہیں یہی نظر آتا. کبھی نہ انہوں نے کہا نہ حضور نے کہا. تو یہ باتیں ثابت نہیں. رہ گئی بات کہ رسول اللہ نور ہیں، اس میں کون شک کر سکتا، مگر بدقسمتی ہے کہ لفظ لوگوں نے مبمر گول مور رکھے ہوئے ہیں، جیسے بات ہے کسی نتیجہ تک نہیں پہنچتی. اگر تم نور سے یہ مراد لیتے ہو کہ اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم لائٹ کی طرح تھے کہ اندھیرے کی میں بھی روشنی ہوتی تھی، تو یہ غلط بات. آپ کے گھر میں بھی چراغ جلتا تھا، اندھیرا ہوتا تھا، بچھو کاٹ گیا آپ نے لان کی اس پر، تو یہ بات نہیں، یہ نور نہیں. اور اگر کوئی انسانوں میں سے، یہ بھی بیوقوفی، انسانوں میں سے نکال کے لے جاؤ گے کہاں؟ فرشتوں میں داخل کرو گے؟ نور سے پیدا ہو کیا بنا پھر؟ تم نے کوئی عزت نہیں کی، عظمت گرا دی. انسانوں میں سے ہمارے لیے نمونہ ہے، باقی اس لحاظ سے کہ جیسے نور صاف ستھرا پاک بے عیب بے داغ ہوتا، اس لحاظ سے یقیناً حضور نور ہیں، نوروں کے بھی نور ہیں. اگر اللہ کے پیغمبر میں ظلمت ہوگی، اندھیرا ہوگا، امت کو روشنی کہاں سے ملے گی؟ اس لیے اللہ نے سراج منیرا کا کہ حضور ایسا سورج ہیں جو خود ہی روشن نہیں، لوگوں کو روشن کرتے. تو نور اس لحاظ سے تو یقیناً بالکل اللہ کی کتاب نور ہے، حضور نور ہے، ٹھیک ہے. مگر ایسے نور کا سایہ بھی ہو تو نور میں کوئی گڑبڑ نہیں ہوتی. باقی اللہ تعالیٰ نور ہے تو جو اللہ کو نور کہتے ہیں نا، اللہ کے لیے بہت سے لفظ وہی بولے جاتے ہیں جب مخلوق کے لیے، مگر اس کا معنی وہ نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ کوئی ایسی لائٹ نہیں، نہ ہو اس کا تو پتہ ہی نہیں کیا کیا نہیں، کوئی جان ہی نہیں سکتا، سوال ہی نہیں اٹھا سکتے. وہ تو اللہ نور السماوات والارض، اللہ نے جو کہا نا اس کا معنی وہاں یہ روشنی جو ہے یہ نہیں. یہ بات ہے کہ زمین اور آسمان کا عقدہ حل ہی نہیں ہو سکتا اگر اللہ کا سرا نہ ملے، اللہ کا پتہ نہ چلے. تو یہ بجارت سمجھ نہیں آتی کہ آسمان کہاں سے آ گیا. زمین جیسے بلب آن ہو گیا اندھیرے میں، ہر شخص صاف نظر آ گیا. اللہ نور السماوات والارض کہ اگر دین سمجھنا چاہتے نا کہ تم کون ہو، کہاں سے آئے ہو، کیوں آئے ہو، کیا کرنا کیا نہیں، اس یہ روشنی اللہ سے ملی. اللہ روشنی ہے زمین و آسمانوں کو، آگے ساری دین کی وضاحت کی اور آخر میں آ گیا یہ دل اللہ علیہ نور میں، وضاحت کر دی کہ یہ ساری مثال دین کی دی جا رہی کہ اللہ اپنے نور کی طرف جس کو بھی مناسب سمجھتا ہے راستہ دکھا دیتا. دین کو وہاں نور کہا اور اللہ کو نور السماوات والارض اس لیے کہا کہ یہ روشنی اور کہیں سے نہیں مل سکتی، خود خالق ہی بتا سکتا ہے، جس نے یہ دنیا بنائی وہ بتا سکتا کیا صحیح ہے غلط. وہاں نور وغیرہ کہ میں نے لائٹ وغیرہ دی. نہ اللہ کا سایہ، نہ کوئی جسم، نہ ایسی چیز. باقی عرش جو ہے عرش تو مخلوق ہی، عرش اللہ نہیں ہے، اللہ نے وہ تخت ایک بنایا اس کا سایہ ہے تو کوئی سوال نہیں بیٹا، پیدا ہوتا وہ تو جیسے دوسری چیز عرش کا ہی ہے نا، اللہ کا سایہ. اور اگر کہیں آ جائے اللہ کا سایہ تو اس سے مراد اور ہوتی کہ وہ ہمارے زیر سایہ، کسی کو آپ نے اپنی پناہ میں لیا ہوا، آپ اس کے حامی ہیں تو کہتے ہیں میں نے اس کے زیر سایہ پناہ لے رکھی ہے، میں اس کے سایہ کے نیچے ہوں. وہ اللہ کی حمایت کو کہتے کہ اللہ اس کا حامی ہے، مددگار ہے، ہماری طرح کے سایہ نہیں. کوئی بات سمجھ آئے گی؟ ہاں ہاں آپ کیا آپ کی تو بات صاحب ہو. یہ مولانا فیر اللہ صاحب کی طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بعد میں گزارش ہے کہ آج بندہ کو ہر وقت ٹانگ میں درد رہتا ہے، آرام نہیں آتا، میں بہت پریشان ہوں، چلنے پھرنے زیادہ چوٹ لگ گئی تھی ایکسیڈنٹ، بے بسی کا عالم ہے، آپ میرے لیے دعا کریں، مہربانی ہوگی.
तो दुआ तो इंशाल्लाह करेंगे, बाकी इसके मानस्तूर जो बात है वो भी हम सबको समझनी चाहिए कि इनकी मदद भी करनी चाहिए, हमारी ये जिम्मेदारी है। अल्लाह ताला फजल फरमाए, शिफा भी बख्शे, दुआ करें अल्लाह सारे मुसलमानों के मसाइल हल करे। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल करीम सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिही व असहाबी अजमईन। اللهم انصر الاسلام والمسلمين واخذل الكفرة والمشركين يا قاضي الحاجات ذكر حاجاتنا وحاجات المسلمين اللهم اصلح امة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم فرج عن امة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم امة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اصلح كل فاسد من امور المسلمين اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى اللهم استعملنا بسنة نبيك وتوفنا على ملته وأعذنا من مضلات الفتن وصلى الله تعالى على عبد الله ورسوله خاتم النبيين سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين آمين خيرية سے رکھے اللہ فضل فرمائے औरतें ना उनको वर्गरा कहीं और ले जाए भावना दर्श का अस्सलाम वालेकुम तो है।